जय हिंद, जय श्री राम, जय भटकनाथ। आज हम जा रहे हैं विश्व हिंदू परिषद की भव्य शोभा यात्रा दशहरा के उपलक्ष्य में और नववर्ष हिंदू के उपलक्ष्य में जा रहे हैं। नगर रामपुरा में भव्य शोभा यात्रा राम भगवान की निकलने जा रही है। और अब हम चलते हैं और हमारे वीडियो को एंड तक देखें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। कमेंट करके ज़रूर बताएं ये वीडियो कैसा लगा। जय हिंद, जय श्री राम, जय भटकनाथ। मोदी जी के अभिमान
सागर